स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू इंग्लिश मास्टर। एंड टुडे वी आर गोइंग टू कवर पार्ट थर्ड ऑफ द चैप्टर डिस्कवरिंग टूट द सागा कंटिन्यूस ऑफ क्लास 11th इंग्लिश। सो इन पार्ट फर्स्ट एंड सेकंड वी हैड कवर्ड अबाउट द मिस्टीरियस डेथ ऑफ टूट एंड हाउ हिज बॉडी वॉज फाउंड बाय कार्टर। And later, Zahi Hawass had put it out to take the body to go through with a CT scan. तो जो टूट था वो लास्ट फेरो था और उसकी बॉडी को जो है निकाला गया था उसके टॉम्ब से और उसकी बॉडी का एक CT scan होना था जो कि ये रिवील करता कि उसकी डेथ नेचुरल थी या अननेचुरल थी। तो हमने जो पढ़ा था तो उसकी डेड बॉडी को निकाल लिया गया था पार्ट सेकेंड तक और उसमें उसकी बॉडी के साथ क्या कुछ था वो सब हमने पार्ट टू में कवर किया। आइए पार्ट थ्री देखते हैं। एमेनहोटेप III, टूट्स फादर और ग्रैंडफादर। सो राइटर इज नॉट श्योर अबाउट दिस पर्सन वेदर ही वॉज हिज फादर और ग्रैंडफादर बिकॉज दीज वर द टाइटल्स गिवन। वॉज अ पावरफुल फेरो रूल्ड फॉर ऑलमोस्ट 4 decades एट द हाइट ऑफ द 18 डायनास्टीज गोल्डन एज। उसने 18 डायनास्टीज के गोल्डन एज में, वो एज गोल्डन एज कहलाता था, उसने लगभग 4 दशक तक वहाँ पर रूल किया। His son Amenhotep IV succeeded him and initiated one of the strangest period in the history। और उसके बाद, उसके मरने के बाद कौन आया? उसका अपना बेटा Amenhotep IV आया और उसने हिस्ट्री को ही चेंज करके रख दिया एंशियंट इजिप्ट की। द न्यू फेरो प्रमोटेड द वर्शिप ऑफ एटन The sun disk changed his name to Akhenaten or servant of the Aten and moved the religious capital from the old city of Thebes to the new city of Akhenaten, known now as Amarna. तो उसने क्या किया, जो नया फेरो था उसने वर्शिप, किसकी वर्शिप को प्रमोट किया? एटन की, जो किसके लिए है? सन डिस्क के लिए है। और उसने अपना नेम भी चेंज करके अखेंटन रख लिया बिकॉज Here the word Aten comes और उसका मतलब है servant of Aten and moved the religious capital from old city of Thebes to the new city of Akhenaten और उसने अपनी जो capital थी वो थीब थी वहाँ से हटाकर Akhenaten में रख ली known as Amarna. He further shocked the country by attacking Amun. So this was the god which was previously worshipped by the whole country and the people who lived before him. So this was the major incident that took place. जो सबके गॉड हुआ करते थे आमुन, उसने उसको नष्ट करना शुरू कर दिया। Smashing his images, उसने उनकी images तोड़ दी and closing his temples और मंदिर बंद कर दिए। It must have been a horrific time, बुरा समय रहा होगा, said Ray Johnson, director of the University of Chicago's research center in Luxor, the site of ancient Thebes. The family that had ruled for centuries was coming to an end. The end then Akhenaten went a little wacky. Wacky means होता है crazy, sun की हो जाना। और उसके बाद Ray Johnson ने कहा है, जो director थे Chicago University के और उन्होंने Luxor में एक research की और उन्होंने कहा कि वो family ने सबसे बुरा time देखा उस समय का और ऐसा लगता था कि Akhenaten जो है वो थोड़ा सा sun की हो चुका था। Like he had changed the whole system. People before were considering Thebes as their capital, but he changed that place. And he also did not worship the major god Amun, and instead he started worshipping of Aten. And apart from that, he had smashed all the images of the god. So these all were the big mishappenings that took place at that time, and people thought that it was all going bad for the country. After Akhenaten's death, a mysterious ruler named Smenkhkare appeared briefly and excited with hardly a trace. और उसके बाद Akhenaten की डेथ के बाद एक और नया रूलर आया जिसका नाम Smenkhkare था, थोड़े से टाइम के लिए आया और फिर उसका कोई ट्रेस भी नहीं मिलता इतिहास में और वो गायब हो गया। And then a very young Tutankhaten took the throne. और उसके बाद जो यंग था Tutankhaten, उसने थ्रोन को संभाला, किंग टुट एज ही वाइडली नोन टुडे। और उसे आज किसके नाम से जाना जाता है? किंग टुट के नाम से जाना जाता है, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं।
The boy king soon changed his name to Tutankhamun. So his name was given Aten because of the king, the previous king who had done this. So here Aten, this Aten had come here. लेकिन उसने क्या किया, फिर से पुरानी वंशों को जीवित रखने के लिए उसने अपने नाम के आगे फिर से आमुन लगा लिया और वो दोबारा से टूटनखामुन बन गया. लिविंग इमेज ऑफ आमुन एंड ओवर सॉ अ रिस्टोरेशन ऑफ ओल्ड वेज. और उसने पुराने जो रीति रिवाज थे ही रिस्टोर्ड देम. ही अगेन स्टार्टेड द वर्शिपिंग ऑफ ओल्ड इमेज ऑफ आमुन एंड ही स्टार्टेड फॉलोइंग द सेम रूल्स विच वर फॉलोड बाई अदर किंग्स एंड क्वींस. He reigned for about 9 years. उसने लगभग 9 सालों तक वहाँ पर शासन किया and then died unexpectedly. और अचानक एक दिन उसकी डेथ हो गई. Regardless of his fame and speculation about his fate, Tut is one mummy among many in Egypt. How many? No one knows. क्योंकि इजिप्ट में बहुत सारी mummies हैं. Nobody knows because this place is known as place of mummies. So Egypt is full of mummies. तो वो कहता है कि speculation, अगर हम अटकलों को छोड़ दें तो देखें कि इजिप्ट में बहुत सारी ममीज हैं. द इजिप्शियन ममी प्रोजेक्ट विच बिगैन एन इन्वेंटोरी इन लेट 2003 हैज रिकॉर्डेड ऑलमोस्ट 600 सो फार एंड इज स्टिल काउंटिंग. सो हियर इफ वी सी, सो मोर देन 600 ममीज हैव बीन फाउंड एंड स्टिल पीपल आर काउंटिंग. दे आर स्टिल गोइंग ऑन. दे आर स्टिल एबल टू फाइंड आउट मोर एंड मोर. The next phase is scanning the mummies with a portable CT machine donated by the National Geographic Society and Siemens, its manufacturer. King Tut is one of the first mummies to be scanned. तो बताता है एक मशीन जो National Geographic Society Siemens ने मिलकर के डोनेट की थी, उसमें पहली मम्मी जो थी वो किसकी थी, टुट की थी, जिसमें CT स्कैन होना था. In death as in life, moving regally ahead of his countrymen. जीने के साथ भी और मरने के बाद भी वही सब में आगे लीड कर रहा था. लाइक इट वॉज द वेरी फर्स्ट मम्मी विच वॉज गोइंग टू गेट सी टी स्कैंड एंड ही वॉज ऑल्सो इन अ वेरी यंग एज हु हैड गॉट टू रूल ओवर द कंट्री. सो दिस इज सेड दैट ही वॉज वेरी लकी. अ सी टी मशीन स्कैंड द मम्मी हेड टू टो. एक मशीन ने उसको सर से पैर तक स्क्रीन किया, स्कैन किया, क्रिएटिंग 1700 डिजिटल एक्सरे इमेजेस इन क्रॉस सेक्शन. टुट्स हैड स्कैंड इन 0.62 मिलीलीटर स्लाइसेस टू रजिस्टर इट्स इंट्रिकेट स्ट्रक्चर. टेक्स ऑन ईरी डिटेल, मीन्स होता है वियर्ड डिटेल इन रिजल्टिंग इमेज. और उसके बाद जो उसकी इमेज क्रिएट होकर आई इतने सेक्शंस में, डायमेंशंस में, विद टुट्स इंटायर बॉडी सिमिलरली रिकॉर्डेड. और लगभग उसकी बॉडी ही दूसरी वर्चुअल बॉडी वहाँ पर रिकॉर्ड हो गई. अ टीम ऑफ स्पेशलिस्ट इन रेडियोलॉजी, फॉरेंसिक एंड एनाटॉमी बिगैन टू प्रोब द सीक्रेट दैट द विंग्ड गॉडेस ऑफ अ गिल्डेड ब्यूरियल श्राइन प्रोटेक्टेड फॉर सो लॉन्ग. और उन सब ने कहा ऐसा लगता है कि उसकी इतने लंबे समय तक विंग्ड गॉडेस, जिनके पंख होते हैं, उन्होंने, उन गॉडेस ने उसकी श्राइन ब्यूरियल उसके दफनाने के बाद उसके इतने लंबे समय तक प्रोटेक्शन की, क्योंकि वो कुछ भी उसकी बॉडी में खराब नहीं हुआ था. द नाइट ऑफ द स्कैन वर्कमैन कैरी टुट फ्रॉम द टॉम इन हिज बॉक्स. ये वो रात है जब उसकी बॉडी का सीटी स्कैन हुआ. तो वहाँ पर क्या क्या हुआ, तो उस रात वर्कमैन जो थे टुट के टॉम को बॉक्स में लेकर आए. लाइक पेल बियरर्स दे क्लाइम्ड आ रैम्प एट अ फ्लाइट ऑफ स्टेयर्स इन टू द स्वर्लिंग सैंड आउटसाइड. और उन्होंने जैसे कि पालकी में दुल्हन को ले जाते हैं उसी तरह से वो उसको ऊपर लाए और उस हवा पंखे जो हवा से सैंड को उड़ाते थे वहाँ रखा. एंड देन रोज ऑन अ हाइड्रोलिक लिफ्ट इन टू द ट्रेलर दैट हेल्ड द स्कैनर. और उसके बाद हाइड्रोलिक ट्रॉलर में उसको रख के उस स्कैनर के पास ले जाया गया. 20 minutes later, two men emerged, sprinted for an office nearby and returned with a pair of white plastic fans. और उसने देखा कि 20 minutes तक तो सब ठीक चलता रहा, उसके बाद वहाँ पंखों ने काम करना बंद कर दिया, तो वो प्लास्टिक फैंस लेकर वापस गए. The million dollar scanner had quit because of sand in cooler fan. जो इतनी महंगी स्कैनर मशीन थी उसके फैन में सैंड फंस चुकी थी इसलिए वो बंद हो गए. दे स्टॉप्ड वर्किंग. कर्स ऑफ द फैरो जोकटा गार्ड नर्वसली. तो उसने कहा कि ये भी एक अभिशाप है क्योंकि फैरो का मानना था कि कोई भी उनकी बॉडी को छुएगा तो वो नुकसान उठाएगा. सो सेम वे ही सेड दैट मे बी बिकॉज ऑफ दैट द कर्स
The machine stopped working. इवेंचुअली द सब्सटीट्यूट फैंस वर्कड वेल इनफ टू फिनिश द प्रोसीजर, और उसके बाद जो सब्सटीट्यूट फैन लिए गए थे उन्होंने अच्छे से काम किया और काम पूरा हुआ. आफ्टर चेकिंग दैट नो डेटा हैड बीन लॉस्ट द टेक्नीशियंस टर्न्ड टू ओवर द वर्कमैन हु कैरीड हिम बैक टू हिज टॉम्ब. और जब देखा कि कोई भी डेटा लॉस्ट नहीं हुआ था, टेक्नीशियंस ने वापस से उसकी बॉडी को टॉम्ब में रख दिया. लेस देन 3 आवर्स आफ्टर ही वॉज रिमूव्ड फ्रॉम हिज कॉफिन द फेरो अगेन रेस्टेड इन पीस वेयर द फुनरेरी प्रीस्ट हैड लेड हिम सो लॉन्ग अगो. 3 घंटे के स्कैनिंग के बाद हिज बॉडी वॉज टेकन बैक टू द सेम प्लेस वेयर इट वॉज रेस्टिंग सिंस लॉन्ग. तो पुजारी उसकी बॉडी को वहीं ले गए जहाँ पर वो दफनाया हुआ था और वापस वहीं पर दफना दिया. सो दिस टेल्स दैट इट वॉज डन, द सिटी स्कैन वॉज डन सक्सेसफुली. बैक इन द ट्रेलर टेक्नीशियन पुल्ड अप एस्टॉनिशिंग इमेजेस ऑफ टूट ऑन अ कंप्यूटर स्क्रीन. और उसके बाद उसकी स्क्रीन जो थी, स्क्रीन कंप्यूटर की, उस पर टूट की बॉडी को देखा जा सकता था. अ ग्रे हेड टुक शेप फ्रॉम अ स्कैटरिंग ऑफ पिक्सल्स एंड द टेक्नीशियन स्पन एंड टाइटल्ड इट इन एवरी डायरेक्शन. नेक वर्टेब्रे अपीयर्ड एज क्लियरली एज इन एन एनाटॉमी क्लास. और उसकी जो नेक की हड्डियाँ थी वो बिल्कुल जैसे एनाटॉमी की क्लास में दिखाई जाती हैं वैसे ही अपीयर हुई स्क्रीन पर. अदर इमेजेस रिवील्ड अ हैंड, दूसरी इमेजेस में उसका हाथ रिवील हुआ. सेवरल व्यूज ऑफ अ रिब केज, और उसकी पसलियाँ भी दिखाई दी. एंड ट्रांजेक्शन ऑफ स्कल, और उसका सर भी. बट फॉर नाउ अ प्रेशर वॉज ऑफ, अब प्रेशर खत्म हो चुका था. सिटिंग बैक इन हिज चेयर जाही हवास स्माइल्ड visibly relieved that nothing had gone seriously wrong. और अब जाही हवास को सुकून आया, because as it was told that his rib cages were missing, so he had a doubt that maybe he was being killed or murdered by someone. But now when he saw that everything was fine and there was no change in his body and nobody had touched it, now he was very much relieved. And he said, I didn't sleep last night for not for a second. He said, I was worried, but now I think I will go and sleep. So he was so restless and curious to get to know whether he was died a natural death or somebody had killed him. So this was the puzzle which was being solved now, and he was happy to see that the body was properly scanned and there was no sign of being murdered by anybody. By the time we left the trailer descending metal stairs to the sandy ground, the wind had stopped. और उसके बाद जब हमने ट्रेलर को छोड़ा तो जो मेटल स्टेयर्स थी वो उन्होंने चलना बंद कर दिया. द विंटर एयर ले कोल्ड एंड स्टिल लाइक डेथ इटसेल्फ इन दिस वैली ऑफ द डिपार्टेड. और फिर से वहाँ पर ठंडी हवाएं चलने लगी जैसे कोई अच्छी सोल वहाँ से विदा हो गई हो. जस्ट अबव द एंट्रेंस टू टूट्स टॉम स्टूड ओरियन द कॉन्स्टलेशन दैट द एंशियंट इजिप्ट्स न्यू एज द सोल ऑफ Osiris, the god of the afterlife, watching over the boy king. और उन्हें लगा कि अब ओरियन फिर से आकर खड़ा हो गया है और वो afterlife, that was their belief that Osiris is the one of the constellations. और वो खड़े होकर वहाँ पर मरने के बाद उसकी body को जो है protection दे रहा है. तो इस तरह से चैप्टर ओवर हो जाता है. इसके बाद एक रिपोर्ट छपी थी जिसमें था कि जिसने इसकी बॉडी को बाहर निकाला था वो भी मर गए थे. हमने पढ़ा पूरे चैप्टर में कि कर्ज ऑफ फैरो, कर्ज ऑफ फैरो, सो दे आल्सो डाइड. सो वाज इट अ कर्ज वाज अ क्वेश्चन, बट इट वाज नॉट अ कर्ज एक्चुअली. द बॉडीज ऑफ एनी किंग इन द पास्ट व्हेन दे यूज्ड टू कीप इन द टॉम्ब एंड एनग्रेव हिम, दे वुड apply some protective substance to protect from thieves and all. So if somebody touches, they can lose their life. So that was the reason many people lost their life because they had touched his body. इस तरह से ये chapter over होता है. I hope you understood well. And if you liked the video, do subscribe the channel for getting more updates. We will meet soon in the next chapter. Till then, take care.